अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप देख सकते हैं आज किंगरा में बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और ये आपके सामने कुछ मनाज़र है। तो हमने ना आग जलाई थी और माहौल को थोड़ा सा ना गर्म किया था। अब आप देख सकते हैं कि सामने पानी ही पानी था और इस मौसम में ये देखिए हमने कैसे आज आग जलाई और मौसम को थोड़ा सा ना गर्म किया। थोड़ा सा बारिश की वजह तो जो ना अज पेटियां पुटियां गिलियां हो गई ने पेटियां पुटियां अंदर लाने जरा ना दूसरी दुकान शिफ्ट करने पे ते फिरदौस जमाल जरा ना रक्षा ड्राइवर है, चंगा ड्राइवर है जरा ना। ते रक्षा रुक्षा बड़े स्टैंड नाल चलांदा है, कदी इधर भी हो जाता कदी उधर भी हो जाता है। ते अस ला लगे पेटी हूँ रक्षा। हाँ कितने लानी फिलहाल ला लेने चलो। बारिश जी है ना वो बंद हो गई है हूँ, लोकी निकलना पे अंदरों अंदरों जरा ना। तो जुम्मा जरा ना पता चलिए ये रही है ना फुल स्पीड उत्ते है। देख लो हर तरफ पानी पानी है, हर तरफ चिक्कर ही चिक्कर है। बाजार देख लो बाजार ही तुम दिखा दें। साडा चाचा तारा पकौड़े वाला, बाजार भी खाली है सारा पेदा। समोसे ए वेखो साढ़े बाजार के जो ना हालात अजकल जो ना खाली पेदे न बाजार। तो बारिश की वजह तो हर चीज़ जी बंद पई दी है जरा ना पेड़। बड़ी बारिश हो रही है किंगरा जी जरा मौसम। हाय हाय चल गया आज के लिए यही था। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं।